अक्षय भाई साइकिलिंग का वीडियो नहीं आया तो साइकिल कर रहा है। रनिंग का वीडियो है। अरे मैं तो वार्म अप कर रहा था यार। अबे आज वीडियो है एरियल योगा के ऊपर, तो हम करने वाले आप में से जिसको आइडिया नहीं है एरियल योगा क्या होता है, अक्षय भाई प्लीज एडिटर जी बताएंगे विद आवर वॉइस ओवर। सो प्लीज एडिटर जी चलिए हम स्टूडियो चलते हैं। Aerial yoga is also referred to as anti-gravity yoga because it utilizes a silk hammock or sling that is suspended from the ceiling to perform yoga poses. The purpose of the hammock is to help you improve flexibility and build strength while allowing you to do more challenging poses, and is a great exercise for back sufferers. But humse hoga ya na hoga ye yoga? Let's find out. So today we're going to go to Tarandeep's studio, which is Vivid Vibes in Noida, and we are super excited. Welcome you both wholeheartedly to my studio. Thank you. We have a few questions. मतलब मेरा तो सबसे पहले एक बहुत important question है कि मेरा शरीर का वजन जो है वो थोड़ा ज़्यादा, मतलब काफी ज़्यादा है। तो ये जो रस्सियाँ मेरे को दिख रही हैं, मुझे लगता नहीं कि मेरा weight उठा पाएंगी। Safe scene है, is it? You don't need to worry about that. The hammocks are apt. They can hold up to 500 kgs. Oh. आपके जैसे पांच? I'm 613. You're 613? Yeah. Days old. एरियल योगा का पर्पस क्या है? What would you say is like the main intention or? See, aerial yoga, it has multiple benefits. In the West, it is also called as anti-aging yoga because when you do the inversions, the blood flows to your head region. That increases the blood supply to your head region. So, you know, there's a lot of flush of, you know, blood to your face and, you know, so your skin glows. Jo asans aap floor pe easily nahi kar paate hain, on the hammock they are very easy. For example, doing a handstand is very difficult on, you know, normally on, but on a hammock it is pretty easy. Achha, because hammock aadha weight le leta hai. Yeah, it is giving you added support. It's support, a prop. Yeah. Chalo. तो क्या कर रहे हैं, मतलब what do we do? मतलब we are तो loops. You have to. You tell us. We are empty canvas. Yes. Please paint. Paint us. Yeah. So we are going to start with the stretching. So hold the hammock a little above your shoulders and stretch it completely like this. Yep. Oh, oh, baby. Interlock both the hands. Yes. Oh, मैं निकल जाऊंगा भाई, मैं निकल जाऊं. थोड़ी मुश्किल. Elbow straight. भाई ये कैसे कर रहा है? तू कैसे कर रहा है bro? भाई अक्षय इतनी आसानी से मत कर bro. आहा. भाई. Oh my. Oh my, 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 my. Your right knee straight, just hold there. Oh. Come on, you can do it. Show me your strength. Come on. All stretched. Feeling stretched. All stretched. Feeling yes. मैंने मतलब actually सोचा नहीं था this is very intense. जब मैं YouTube पर videos देख रहा था इसकी, मेरे को लगा भाई बहुत मजा आता होगा इसमें, मजा तो नहीं आ रहा अभी तक मुझे, मतलब बस stretch लग रहा है नहीं? है? Stretch लग रहा है पूरा. Stretched है मतलब हर area बड़ा So the first pose that we are going to do is the butterfly pose, or it is also called as the Baddha Konasan. भाई ये तो सही है गुरु, ये बढ़िया है गुरु. And then we slowly go down. ये क्या भाई, तू क्या कर रहा है भाई? मेरा खुल गया पूरा. And then we take one hand at a time, bring it in front, and we join both the hands in Namaskara. How? Yes. Oh yeah. Oh. Awesome. This is nice. भाई मुझे लग रहा है हड्डी-वड्डी ना निकल जाए bro. Start with one leg. Once you gain the balance, then lift your body. Come on, come on. One, two, three, action. Yes. Hello. Kachillo. Make sure both the feet are touching each other. Come on, Kanki. दर्द हो रहा है bro. That's it, bye. Yes, yes. Awesome. क्या बात है, क्या बात है. Thank you guys. Yeah, मेरे को सबसे ज़्यादा दर्द ना सिर्फ इस एरिया में हो रहा है, मतलब apart from that, it's a nice feeling and also the sense of achievement कि मैंने ये कर लिया पहली बारी में. Wow. It gives me a lot of confidence. चलो. Hey, very good. Bye sir. Okay. Stand straight. Oh shit. Yes, yes. Both the hands in front, one at a time. No, no, no. आगे से, आगे. हाथ छोड़ो, हाथ. करना क्या है, करना क्या है? इसको हाथ को पीछे से आगे लाओ. हाँ. Yes, yes. अब दूसरे को भी. दूसरे को भी उसी तरह. अब नमस्कार. ओ भाई. या ब्यूटीफुल. ओ वाह. ब्यूटीफुल. बस अब मैं और कुछ नहीं कहना चाहूंगा. माय हील्स आर किलिंग मी. नॉट अ स्पाइडरमैन. मेरे एंकल के लग गए हैं.
पाप ने पोस्ट देख ली है, मैं बंद कर दूं, माफ करो भाई, माफ करो, ठीक है? मैं ही भी पूछो यहाँ पे आया। स्लोली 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 स्लोली। ओ भाई भाई भाई। इट्स फन भाई। So now the next pose that we are going to do is a swan dive. So we wave it and then we extend it this way. We'll take 8 gathers. Okay? 8 what? 8 gathers. I'll show you. 1, 2, 3, 4. Now we take the hammock, push it down and we sit on it this way. Whoa. Yes. Oh, this is so nice, bro. It feels so cozy. Arey, mera mic gir gaya yaar. Now take the hammock from behind and take it up to your mid back. Yep. And now just go behind and leave your hands. Oh, bhai. Badi mushkil se, bro. And then how do I leave my hand? Bro? Just leave it. कह रहा था शॉट ले ले यार। किसका लू इधर, ये फंसा पड़ा उधर। ठीक है I'll go, ठीक है I'll try now. Mid back. हाँ mid back. Come on come on come on, go down go down go. Yeah very good very good. Just yeah. Yes. Oh bitch. Oh my god. Fuck bro. Can't do this. No it's no, done no, it's done. Done. हो गया. It's done. हाँ हो गया. जाओ भाई. Come on Akshay. Yeah okay. The hammock is waiting for you. Yeah I know. Oh. ये जो वर्कआउट है बहुत सही हो रहा है, पूरा बैक ऐसा दिस एंड ऑल, माय बैलेंस एंड ऑल, पसीने छूट रहे हैं, थकान हो रही है, आई डोंट नो हाउ इट्स लुकिंग. क्योंकि कल रात मैं भी बैठ के यूट्यूब वीडियोस देखा करिश के जैसे, एंड ऐसे कि ये तो हो ही जाएगा, थोड़ा पड़ रहा है. तो अभी मैं लिंक दे रहा हूँ क्योंकि 2 आसन बाद पता नहीं लिंक दे पाऊंगा या नहीं. ओवरऑल एक्सपीरियंस काफी सही था इसका भी, बस मेरे को जहाँ पे मेरे यहाँ पे थोड़े फ्लैप्स हैं, समझ रहे हो, मतलब टायर बने हैं बहुत सारे, तो ये जो मोटा कपड़ा जब टायर पे लगता है ना, तो इन दोनों का जो फ्रिक्शन है, ये दोनों एक दूसरे दोस्ती नहीं कर पाते, तो वहां पे बहुत दर्द होता है. तो आई एम सुपर एक्साइटेड फॉर द नेक्स्ट आसन. नेक्स्ट वी आर गोइंग टू डू द फ्रॉग पोज. सो फॉर दिस वी टेक द हैमॉक बिहाइंड. So the hammock has to be on the tail end of your bone, okay? So I take it behind and once I'm confident enough, I take both the legs. Oh! So from outside to inside, this way. Interlock my hands behind, expand my chest. Only you can, we can't. तो I'm super excited for this, क्योंकि ये थोड़ा सा खुलने उलने का सीन है, मतलब बट देख के बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है, तो मैं जाता हूँ. Yes. Good, no? Yes. And बाहर से अंदर लेके जाना है. मैडम या तो आपने रूल नहीं बताया, तो मैंने फॉलो नहीं किया. दिस टाइम आई विल डू इट. यस बड़ी मुश्किल से. हे गाइस, इफ यू लाइक दिस वीडियो हिट द लाइक बटन, शेयर विद योर फ्रेंड्स, कमेंट डाउन बिलो, एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू ओके टेस्ट. ओके बाय. Okay, let's see. Okay, tailbone पे हाँ. अब legs को खोलो. हाँ, lock कर उसको. हाँ. हाँ, lock हो गया. Yeah. Now leave it. Yeah, see, very good man. You're right, Kaki. You're right. It's a great exercise. Frog is my favorite animal out of swan and butterfly. जब कभी इतने ओवर इयर्स ऑफ मतलब नॉट टेकिंग केयर ऑफ योर बॉडी, जब आप टेढ़ा वेढ़ा ऐसे करते हो तो बहुत ज्यादा प्रेशर बिल्ड होता है आपके लोअर बैक पे, तो ये इसने पूरा स्ट्रेच कर दिया, मतलब पूरा खोल दिया है. I am feeling light headed actually, first time in this today. In a good way or in a bad? It's a good way. It's a good way, but just like it's like a good high. क्या कहता था मैं? Yeah, like that. Like. So the next pose that we are going to do is the seahorse. So starting with my right leg. Slide the fabric all the way back, making sure that my hip is entirely covered, and then I sit on the hammock and fold my knee. So now hold the hammock tightly with both the hands, and then I lift my right leg. Oh my! And take the flip. भाई ये नहीं हो सकता भाई. And
And if you are comfortable, you can leave your hands. Or if you don't feel comfortable, you can take the support. Okay, मैं try करना चाहता हूँ, क्या ना है? Okay, दोस्तों, समय आ चुका है कि मैं समुद्री घोड़ा बनूँ. Then I sit. हाँ, sit nicely. हाँ. अब इसको ऐसे पकडू? हाँ. Yes. वाह, पड़ी. ये सही है? हाँ, सही है, सही है. Wow. Very good, very good. Thank you, guys. गाइस, डू आई लुक एलिगेंट? मैं वैसा लग रहा हूँ कि आप किसी बहुत ही अमीर इंसान के घर पे जाते हो और ऐसे टेबल पे बहुत सारी चीजें पड़ी नहीं होती हैं, ऐसे कि ये आर्किटेक्चर वी गॉट दिस फ्रॉम जर्मनी. तो एग्जैक्टली मैं वैसा लग रहा हूँ. मार्बल का. चलो ठीक है भाई. गाइस, वाओ, वाओ. बैठ जाओ. यू हैव टू सिट. बेंड द नी. बेंडिंग. कूद जा, सब बॉडी अपने आप कर लेगी. कम ऑन, गो. बहुत सही, सही है, सही है. चल निकाल बहुत. उस तरफ उतर. हां, पीछे पकड़, पीछे पकड़, पीछे. ये पकड़ ले, राइट. पीछे, हां, पीछे पकड़, पीछे, पीछे, पीछे. बस, शाबाश, शाबाश, शाबाश. हां, ओह यस, दैट इज माय सबमिशन फॉर द सी हॉर्स पोज. प्लीज प्लीज कीप अंडर कंसीडरेशन, क्योंकि ये लेफ्ट वाला ऊपर कैसे जाएगा? मैम, समझ नहीं आ रहा. इसको पैर को. नहीं नहीं, ये तो बिल्कुल, ये मैं वो लेक हॉर्स बन जाता हूँ. सो आई वुड जस्ट लाइक टू से के दिस इज स्ट्रगल सिचुएशन फॉर मी, एंड आई वाज ट्राइंग टू पुट माय लेफ्ट लेग अप, बट देन माय थर्ड लेग विल हैव अ प्रॉब्लम. सो आई एम नॉट गोइंग टू डू एनीथिंग लाइक दैट. आई एम सॉरी फॉर दिस, एंड आई विल नाउ स्पेंड द नेक्स्ट 10 मिनट्स गेटिंग आउट ऑफ दिस पोज. थैंक यू सो मच एवरीबॉडी फॉर सपोर्टिंग. हमने एक वीडियो करी थी वियर्ड प्रोडक्ट्स यूज करना. Did you catch that? It the exit was pretty smooth than the entry. Sorry, that cut. क्या ठीक है? बिल्कुल fine. Fine, just please. मेरे fingers में, hands में, feeling hand, but also here little bit like. हाँ, ये वाला बात. जो stretch ऐसा हो गया था, but I know if I put my leg up, I have missed a stretch basically. चलो, हाँ जी आप. Okay, so the last balancing pose that we are going to do. So in this we are going to fold our knee and then we turn towards the side and lift our leg and then you stretch completely. So jo hammock hai, it's entirely on your one shoulder. And now I'll pull out the other leg and stretch it as well. भाई क्या मुझे समझ नहीं आया. मुझे अगर कोई झूला देता नहीं तो मैं खुद का झूला बना लेता हूँ. झूला झूलाए ये पनघट नदियां किनारे ये आंगन निंदियां तू आना हवा के संग मुझको भी तू दिखाना सुनो मेरे दिल जानी ये कहानी मानी एक दिन मेरे संग ये गाइस सो दिस इज अ पार्ट ऑफ द परफॉर्मेंस सो व्हेन यू डू दैट एंड जब आप वो कंप्लीट कर लेते हो उसके बाद आपको गिरना होता है ताकि जो आसपास के लोग हैं वो सरप्राइज हो जाएं. सो दैट इज द सरप्राइज एलिमेंट ऑफ द एक्ट. एरियल योगा टू फ्लोर योगा इन वन सेकंड. जस्ट से हां, लिफ्ट योर बॉडी. इसको पकड़ दोनों. अब इसको पुश कर आगे. हां, पुश. अब बैलेंस बनाओ और इससे कूद के उस पर चढ़ जा. पहले अपने पिछवाड़े पे बैठ, थोड़ा थोड़ा सा बैठ. हाँ, बैलेंस ऑन योर पिछवाड़ा. यस. हाँ, नाउ लेफ्ट वाले से एक और मेरा ना No, I think his hamstrings are too tight. So there needs to be a little bit of hamstring flexibility. My honest opinion, he shouldn't try because he might pull a muscle. Bhai, and then I can't. Bhai, don't pull a muscle. So my hamstrings are very tight. I have been told to stretch them, and that's what I'm going to be doing tonight. So till then, guys, you can see Kanish doing his shenanigans, and it has been fun. I feel bad, but I will come back here. And finish this pose. और इसी बात से मैं इस आसन को करता हूँ close. Thank you. All right. Thank you so much for believing in us. And मतलब step by step आपने बताया तो it was very easy for us to follow. Yeah. हाँ, आपका favorite student कौन है ये बताओ? It has to be Kanish. No, but pleasure was entirely mine. I had a great time.
यू गाइस गिव योर बेस्ट. इट वाज अ फर्स्ट क्लास एंड यू मास्टर्ड सच. फर्स्ट के साथ दोनों ने बहुत अच्छा किया. फर्स्ट या बिकॉज़ सम ऑफ देम वर इंटरमीडिएट, सम वर एडवांस पोसेस. अरे खुश रहे ब्रो, एडवांस कर लिया हमने, इंटरमीडिएट एडवांस कर लिया. थैंक यू सो मच. थैंक यू, थैंक यू, ऑल द बेस्ट, बाय बाय. तो कैंकी कैसे लगा तुम्हें योगा यार? यार पूरा एक्सपीरियंस मतलब काफी सही था. मेरे को लग नहीं रहा था कि ऐसे एक बार में हो जाएगा. मेरे को वजन से रिलेटेड काफी दिक्कतें थी. मेरे को लग रहा था ये रस्सी मतलब वजन झेल पाएगी नहीं झेल पाएगी, लेकिन एक्सपीरियंस पूरा सही था. एक बार में हमने सारी चीजें ऑलमोस्ट कर ली, वो भी इंटरमीडिएट और एडवांस लेवल की. सही बात, व्हिच वाज नाइस. मेरी लोगों से अमेजिंग एक्सपीरियंस. आई थिंक एवरीवन शुड एक्सपीरियंस दिस एट सम पॉइंट एंड सी फॉर देमसेल्व्स हाउ डू दे लाइक इट, एंड इट्स नॉट एज डेंजरस एज वी फर्स्ट थॉट. इट इज नॉट, मतलब मैं दो तीन बार गिरा भी तो मेरे को चोट वोट नहीं लगी. व्हाट डू यू थिंक अबाउट द होल क्लेम दैट इज एंटी एजिंग एंड एंटी यार एंटी एजिंग? पता नहीं, मतलब मेरे को तो ये लगता है कि अगर हर दिन यू आर एक्टिव ना, तो तुम कुछ भी लंबे टाइम तक करो ना, मुझे लगता है वो एंटी एजिंग की तरह काम करता ही है ब्रो. साइंटिफिकली आई डोंट नो, वही मैं एंटी एजिंग मतलब आई डोंट नो द क्लेम एंड ऑल, आई विल गो एंड रीड अप अबाउट इट. पहली बार आज सुना है तो लेट्स रीड अप अबाउट. आई थिंक यू गाइस शुड ऑल्सो रीड अप अबाउट इट एंड लेट अस नो व्हाट यू थिंक इन द कमेंट्स. And if you like the video, don't forget to like, share, comment down below, and don't forget to subscribe too. Okay, tested.